أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة آية نمبر 137. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اگر وہ تم جیسا ایمان لائیں تو ہدایت پائیں، اور اگر منہ موڑیں تو وہ صریح اختلاف میں ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے عن قریب آپ کی کفایت کرے گا، اور وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے. سورت الحجرات آیت نمبر 3. ان الذين يغضون اصواتهم رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. بے شک جو لوگ رسول اللہ کے حضور میں اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پرہیزگاری کے لیے جانچ لیا ہے، ان کے لیے یہ مغفرت اور بڑا ثواب ہے. سورت التوبہ آیت نمبر 100. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. اور جو مہاجرین اور انصار سابق اور مقدم ہیں، اور جتنے لوگ اخلاص کے ساتھ ان کے پیروں ہیں، اللہ ان سب سے راضی ہوا اور وہ سب اس سے راضی ہوئے، اور اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے. یہ بڑی کامیابی ہے. سورت المنافقون آیت نمبر 8. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن أعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمنافقين وللمؤمنين ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اب لوٹ کر مدینہ جائیں گے تو عزت والا وہاں سے ذلت والے کو نکال دے گا. سنو، عزت تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور اس کے رسول کے لیے، اور ایمانداروں کے لیے، لیکن یہ منافق جانتے نہیں. سورت الفتح آیت نمبر 48. محمد رسول اللہ والذین معہ أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وأجر عظيم. محمد اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں کافروں پر سخت ہے، آپس میں رحم دل ہیں. تو انہیں دیکھے گا کہ رکوع اور سجدے کر رہے ہیں، اللہ کے فضل اور رضامندی کی جستجو میں ہیں. ان کا نشان ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر سے ہیں. ان کی یہی مثال تورات میں ہے، اور یہی مثال انجیل میں ہے. اس کھیتی کے مثل جس نے اپنی کونپل نکالی، پھر اسے مضبوط کیا اور وہ موٹا ہو گیا، پھر اپنے تنے پر سیدھا کھڑا ہوا اور کسانوں کو خوش کرنے لگا،
ताकि उनकी वजह से काफिरों को चिढ़ाए। उन ईमान वालों और नेक आमाल वालों से अल्लाह ने बख्शिश का और बहुत बड़े सवाब का वादा किया है। जजाकुमुल्लाहु खैर। وأنتي فجزاكم الله خيرا، بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز ماؤں، پیاری بہنوں، پیاری بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ، آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسان عظیم کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج کے دن ہمیں دوبارہ جمع فرمایا، اور اللہ تعالیٰ کے صحاب اللہ تعالیٰ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب النبی کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہم بارک لی ولکم، آمین یا رب. جیسا ہم نے ڈے ففتھ کمپلیٹ کیا تھا، پانچواں اس کا پارٹ کمپلیٹ کیا تھا لاسٹ ٹائم، اور آج چھٹا پارٹ ہے اس کا، اور ہم نے ختم کیا تھا اس بات پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصحاب النبی جو تھے ان کے پسندیدہ اعمال پر ان کی تعریف میں اللہ تعالیٰ نے آیات نازل کی. نہ صرف یہ کہ ان کے معاملات کے اوپر، ان کے سوال کے جواب کے اوپر آیتیں نازل کی، بلکہ بڑا اعزاز و شرف ان کو یہ بھی ملا تھا صحابہ کرام کو کہ ان کی تعریف میں، ان کی تحسین میں، ان کی تعریف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیتیں نازل کی تھی. یہ تو بہت بڑا یعنی عزت و شرف کی بات ہے، بہت بڑی عزت و شرف کی بات ہے یہ، سبحان اللہ. اور آج ہم آگے پڑھیں گے اور صحابہ کرام کے بارے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ اصحاب النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، یہ اتنے بہترین لوگ تھے جن کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار ان کا تذکرہ کیا اور فرمایا، انہی کے لیے فرمایا کہ ہم الصادقون، وہی سچے ہیں. فرمایا ایمان میں سچے کون ہیں؟ صحابہ، ہم الصادقون، وہی ایمان میں سچے ہیں. اور فرمایا کہیں ہم الراشدون، وہی رشد و ہدایت پر کار فرما ہے. کہیں فرمایا ہم الفائزون، وہی کامیاب اور کامران ہیں، وہی کامیاب ہیں. اور کہیں فرمایا ہم المفلحون، وہی فلاح پانے والے ہیں. اور کہیں فرمایا لہم مغفرت و اجر عظیم، اور وہی انہی کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے، رضی اللہ عنہم وردو عنہ. الحمدللہ، یہ بشارتیں تقریباً چار مرتبہ اللہ تعالیٰ نے کہ وہی سچے ہیں، وہی رشد و ہدایت پر ہیں، وہی کامیاب ہیں، وہی فلاح پانے والے ہیں، وہی مغفرت پر پانے والے اور اجر عظیم کے مستحق ہیں، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے مختلف صورتوں میں، مختلف آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بشارتیں دی اصحاب النبی کے لیے. اور جب دیکھیے میری بہنوں، جب کسی کے لیے کوئی پروانہ نازل ہوتا ہے، جیسے کوئی، اچھا ہم ایک ایگزامپل ہم لے کے دیکھتے ہیں اپنی زندگیوں سے. جیسے کہ ہم کو کسی نے کہہ دیا کہ تم بہت نیک ہو، میں نے تمہاری اتنی نیک تو کسی کو دیکھا ہی نہیں ہے، ہم نے زندگی میں ایسی تم جیسی نیک تو ہم نے دیکھا ہی نہیں، تو ہم اتنے مسرور ہو جاتے نا، مطلب. اور نعوذ باللہ، یعنی ایک بعض وقت تو ایسا ہوتا نا، کسی کے بار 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 تعریف سننے سے ایسا ہو جاتا کہ ایک فخر کا شائبہ ہمارے اندر آنے لگتا، کہ مغرور ہونے لگتے کہ ارے ہم تو بہت زیادہ نیک ہیں. اب اگر اتنے لوگوں نے ہمیں نیک نیک کہہ دیا اور کسی نے یہ کہا کہ تم تو بڑی خراب ہو، تم نے فلاں کیا فلاں کیا، تو ہم فوری بولنے لگتے کہ ارے تم کون ہوتے بولنے والے، ہماری نیکی کی تو گواہی اتنے سارے لوگ دیتے ہیں. اور اگر کوئی نیک عمل ہم سے چھوٹ گیا اور لوگ بولے کہہ رہے تم سے نیک عمل چھوٹ گیا، تو ہم بولتے کہ ہاں جی، اور تو بہت سارے نیک کام ہم کرتے ہی رہتے نا، ہم کو کیا ضرورت ہے بھی نیکیوں کی. استغفر اللہ العظیم. یعنی جب کبھی بھی ہمارے نیک ہونے کی، ہمارے پاک باز ہونے کی گواہیاں زیادہ دی، یعنی آنے لگتی ہیں ہمیں، تو ہم کیا کرتے ہیں، ایک لوگوں میں ہم، میں، آپ، ہم سب جب اپنے آپ کا جائزہ لے کر دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم فوری، یعنی مطلب یہ کہ خوش ہو جاتے ہیں اور نیکیوں میں تھوڑا جذبہ ہمارا کم ہو جاتا ہے، یہ سوچ کر کہ چلو ہم نیک ہی ہیں نا، ابھی اور مطلب ضروری نہیں ہے کہ اور بھی کریں. لیکن نہیں،
जब हम सहाबा की जिंदगी, आज हम असहाबुन नबी के बारे में पढ़ने की वजह क्या है, यही वजह है कि जब हम असहाबुन नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि उनके अंदर इतनी ज्यादा आजिजी व इंकसारी थी कि अल्लाह ताला सातों आसमान से उनके लिए ये कहता है कि तुम ही सच्चे हो, तुम ही पाकबाज हो, हुमुल सादिकून, हुमुल मुफ्लिहून, तुम ही फला पाने वाले हो, हुमुल राशिदून, वही यही वो लोग हैं जो रुश्द हिदायत पर हैं। कहीं अल्लाह ने कहा कि हुमुल मुफ्लिहून, यही वो लोग हैं जो कामयाब हैं, और फरमाया कि लहुम मगफिरतुन व अजरुन अजीम, उन्हीं के लिए मगफिरत है और अजर अजीम है, और कहीं कहा कि रदी अल्लाह अनहु व रदु अन, अल्लाह भी उनसे राजी हुआ वो भी अल्लाह से राजी होंगे। तो सुबहान अल्लाह, जब अल्लाह ने आसमान से उनके लिए नजात का परवाना नाजिल किया, उनकी तारीफ की, उनको कहा कि तुम ही सच्चे हो, उनको कहा कि तुम जैसे ईमान वाले सबको बनना चाहिए, ऐसे ही ईमान लाओ जैसे सहाबा लाए हैं, यानी इतनी मदह व तारीफ के बावजूद भी सुबहान अल्लाह सहाबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो असहाबुन नबी थे, इतनी तारीफें सुनने के बावजूद भी, इतनी तारीफें सुनने के बावजूद भी देखिए आएंगे आप असहाबुन नबी की आजीज़े व इनकसारी का ये आलम था कि वाकयात भरे पड़े हैं तारीख में, तारीख में वाकयात भरे पड़े हैं कि इन्होंने फिर भी आजीज़ी ही अख्तियार की, इनकसारी ही अख्तियार की। हत्ता के एक सहाबी से जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, इतने जय्यद सहाबी, उनसे कहा जाता है कि आप तो भले के जन्नती हैं, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अरे तुम तो जन्नती कह रहे हो मुझे, सुभान अल्लाह, अल्लाह ने वाकई में जन्नत की बशारत दी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन खौफ मुझे इतना है कि एक अगर ऐसा कुछ लम्हा आ गया कि सारे लोगों को सारे लोगों का फैसला हो गया और दो लोग बचे हैं, उसमें से एक जन्नती है एक जहन्नमी है, तभी भी मैं खौफ खाऊंगा कि कहीं वो जहन्नमी मैं तो नहीं हूं, कहीं अल्लाह ताला मुझे जहन्नम में डाल के तो नहीं निकाला, जन्नत की बशारत तो दे दी अल्लाह ने, लेकिन क्या मेरे आमाल इतने परफेक्ट हैं कि मुझे बगैर जहन्नम की आग के जन्नत मिल जाएगी, ये मैं सोचता हूँ वाले। यानी सुभान अल्लाह, इतनी नेकियां करने के बावजूद उनके अंदर आजिजी वो इनके सारी थी, और अपने मुताल्लुक ये समझते थे कि हम अल्लाह के रहमो करम के हकदार हैं, हम अल्लाह ताला के रहमो करम पर है कि अल्लाह ने चाहा तो हमें जन्नत देगा, और इतना रोते सहाबा कराम कि अपनी मगफिरत के बारे में, अपनी क्या कहते हैं कि जन्नत को हासिल करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए जब जहन्नम का जिक्र आता तो इतना रोते कि दाढ़ी मुबारक तर हो जाती। हालांकि आप देखिए सहाबा कराम की बेपनाह खिदमात है, बेपनाह खिदमात है, अल्लाह ताला ने उनके लिए मगफिरत का जन्नत का वादा किया, इन सारी बातों के बावजूद असहाबुन नबी के दिल में अपनी इन खिदमात या एजाजात पर कभी उनके अंदर फख्र और गुरूर पैदा नहीं हुआ, बल्कि अल्लाह के हुजूर आजिजी से झुके रहते, खौफ से हमेशा लर्जा उतरजा रहते। सहाबा कराम की सीरत का ये पहलू भी दरअसल उनके तखवे और अजमत की एक दलील है। यानी ये जो मैं पहलू अभी बतला रही हूँ ना आपको कि उनके अंदर आजिजी और इनकसारी भरी हुई थी, तो ये आजिजी और इनकसारी का नतीजा है, ये आजीज़ और इनकसारी का पहलू वो पहलू है मेरी बहनों जो उनके तखवे की और उनके अजमत की दलील है, उनके मत्तकी होने की दलील है, उनके उनकी अजमत की ये दलील है। मिसाल के तौर पर आप देखें, वैसे तो कई मिसालें हैं, चंद मिसालें मैं आपके सामने बयान करूं। अबू बकर सिद्दीक की मौजूदगी में तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई, जब आप मौजूद थे तो ये बात इरशाद फरमाई कि मुझे जितना फायदा अबू बकर के माल से पहुंचा, इतना फायदा और किसी के माल से नहीं पहुंचा। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद, ये कहना कि मुझे अबू बकर सिद्दीक के माल से जितना फायदा पहुंचा उतना किसी और के माल से नहीं पहुंचा, एक मुसलमा हकीकत थी। सारे सहाबा कराम इस बात को जानते थे, लेकिन इसके बावजूद अबू बकर सिद्दीक रज़ी ने ये सुनते ही रोने लगे जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू बकर तुम्हारे माल से जितना फायदा पहुंचा ना, शायद ही किसी के माल से पहुंचाओ इस्लाम को, मुसलमानों को। रोने लगे, रोने लगे, रोते रोते कहने लगे, अल्लाह के रसूल, मैं और मेरे माल की क्या हैसियत है, ये तो सब कुछ आपका है। इब्ने माजा की हदीस है ये।
इब्ने माजा की हदीस में आता है कि रोते रोते कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? मैं आपका हूं, मेरी जान आपकी है, मेरा माल आपका है, हर चीज आपकी है, ऐसे ऐसे क्यों कह रहे हैं आप? और जब उनके बारे में कहा जाता कि तुम तो बड़े खुश नसीब हो अबू बकर, तो कहते कि नहीं, मैं अल्लाह से बहुत खौफ करता हूँ। कहता कहते थे कि काश मैं दरख्त होता जिसे काट दिया जाता। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, अबू बकर सिद्दीक रज़ी की बेटी, अपने बाप ही की तरह मुत्तकी थी, और वो कहती कि काश मैं एक तिनका होती और हवा में उड़ा दी जाती और मुझसे हिसाब किताब ना होता। उमर फारूक रज़ी अल्लाह भी एक तिनका उठाते जमीन से और कहते काश मैं ये तिनका होता और हवा में उड़ा दिया जाता और मुझसे हिसाब किताब ना होता। जिंदगी के आखिरी लम्हात में उमर फारूक रज़ी अल्लाह कहते हैं, अल्लाह की कसम, मेरे पास जमीन भर भी सोना होता तो अल्लाह के अजाब से बचने के लिए मैं सदका कर देता। मेरी बहनों, सहाबा के खौफ का ये आलम था, और आज आज हमारे ईमान कैसे हैं? क्या हमने जैसे सहाबा रोते थे वैसा रोना रोया? क्या हम जैसे सहाबा खौफ करते थे वैसा खौफ करते हैं? सवाल इस बात का है, सवाल इस बात का, सोचने सोचने लम्हे फिक्र सोचने वाली बात यही है कि सहाबा की जिंदगी तो हमने पढ़ ली, सहाबा के बारे में तो हमने मालूम कर लिया कि वो ऐसे रोते थे अल्लाह के हाँ, गिड़गिड़ाते थे, माफिया मांगते तो कहते थे कि अल्लाह जमीन भर भी सोना दे दे तभी भी मैं ये तमाम अल्लाह मैं तेरी राह में कुर्बान कर दूंगा और फिर तुझसे रहमत और मगफिरत की तलबगार रहूंगा। उस्मान बिन अफ़ान का देखिए रदी अल्लाह कि उस्मान रदी आखिरत के बारे में हमेशा फिक्रमंद रहते थे, खबर का जिक्र होता तो इतना रोते कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से भीग जाती, और फरमाते खबर आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, जिसने इससे नजात पाली उसकी अगली मंजिलें भी आसान हो जाएंगी, और जिसे इस मंजिल में नजात ना मिली उसकी अगली मंजिलें भी उससे कहीं ज्यादा सख्त होंगी। तिरमिजी की हदीस है मेरी बहनों, तिरमिजी की हदीस में आता है उस्मान बिन अफान रदी अल्लाह रोते रोते आपका दाढ़ी मुबारक तर हो जाता जब खबर का जिक्र आता, और कहते कह रही ये तो पहली मंजिल है, इसमें जो पार हो गया वो पार हो गया। और अली रज़ी अल्लाह की कैफियत देखिए कि हजरत अली रज़ी से जब दरियाफ्त किया गया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत में सबसे अफजल कौन है, तो कहने लगे अबू बकर सिद्दीक। तो पूछने वाले ने दोबारा सवाल किया कि उसके बाद कौन है, अबू बकर के बाद कौन है? तो अली रज़ी ने फरमाया हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह। फिर उन्होंने कहा कि मतलब अच्छा उमर के बाद कौन है, तो कौन अफजल है? तो अली रज़ी ने फरमाया मैं तो मुसलमानों में से एक आम मुसलमान हूँ, यानी तुम ये चाहते हो कि मेरे बारे में सुनना चाहते हो कि मैं अफजल हूँ उसके बाद? नहीं, कहने लगे तुम अगर मेरे बारे में सुनना चाहते हो तो सुन लो, मैं एक आम मुसलमान हूँ। यानी ये नहीं कहा कि तुम, यानी मतलब ये कि सुम्मे अफजल तो मैं ही हूँ क्योंकि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामाद हूँ, चहेती बेटी का शौहर हूँ, या फिर ये नहीं कहा कि मैं तो वो हूँ जो फातह खैबर है, फातह खैबर हूं मैं, खैबर का खिला फतह करने के लिए मेरे हाथ में अलम दिया गया था। ये नहीं कहा कि खानदान रसूल में से हूं मैं, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चचेरा भाई हूं। कई सिफात आपकी थी, आप गिनवा सकते थे, आप कह सकते थे हाँ मैं भी अफजल लोगों में से हूँ। नहीं, ये नहीं कहा मैं भी अफजल लोगों में से हूँ, नहीं कहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कौन अफजल है? तो कहा अबू बकर सिद्दीक है, उमर रज़ी, दूसरों के नाम गिनवा रहे हैं। जब ये शख्स बार बार पूछ रहा है इसके बाद कौन है इसके बाद कौन है, तो कहते हैं क्या तू मुझसे मेरे बारे में सुनना चाहता है तो सुन ले, मैं एक आम आदमी हूँ, मैं एक आम मुसलमान। अल्लाह अकबर। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु मशहूर शख्सियत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु की भी, उनका भी जब मरजुल मौत का वक्त आता है, मरजुल मौत में आप मुब्तला हो जाते हैं तो रोने लगते हैं, तो लोग आपसे पूछते हैं कि आप क्यों रो रहे हैं, क्या दुनिया छोड़कर जाने का गम है आपको? तो बोलते कि नहीं नहीं सफर बहुत लंबा है और ज़ायदा बहुत थोड़ा है, सफर तो मेरा बहुत लंबा है और साथ में तोशा जो ज़ायदा जो है वो बहुत थोड़ा है, और आगे दो ही मंजिलें हैं मेरी, या तो जन्नत या तो जहन्नम, और मैं नहीं जानता मेरी मंजिल कौन सी है।
ये सहाबा के अल्फाज हैं मेरी बहनों, ये सहाबा के अल्फाज हैं, यानी आखिर वक्त तक भी जन्नत के तलबगार, जहन्नम से पनाह मांगने वाले, अजाब कब्र से पनाह मांगने वाले, अल्लाह के अजाब से पनाह मांगने वाले, ये सहाबो नबी थे मेरी बहनों। और हम दिन में कितनी मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते हैं, अरे मेरे नबी वो थे, असहाबुन नबी के जो बड़े थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी मग़फ़िरत की दुआ दिन में कई मरतबा मांगते, और हम कितने मरतबा इस्तग़फ़ार कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखा, सहाबा कराम ने भी कसरत से अपने लिए दुआएं मग़फ़िरत की, कसरत से अपने आप को बचाने की कोशिश की, अनथक मेहनतें की, अनथक कोशिशें की, लेकिन वो सीरत सामने रहने के बावजूद हम कितने इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, हम दिन में कितनी मरतबा इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, हम कितना नेकियों की तरफ सिबकत कर रहे हैं, कितना हम गुनाह से बचने की कोशिश कर रहे हैं, कितना हम अजाब इलाही से पनाह मांग रहे हैं, कितना हम अल्लाह की रहमत के तलबगार हैं, ये हम सोचें इंशाल्लाह मेरी बहनों। ये वर्कआउट करके देखें, ये अपने आप पर यानी गौर और फिक्र करने का मौका है हमें, ये देखकर, ये अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरतों को देखकर। अब्दुलरहमान बिन औफ, आप तो अशरे मुबशरा में से हैं, उस्मान वजीर की तरह वो भी बहुत खुशहाल थे, यानी बहुत ही अमीर और कबीर थे। जब उनके सामने इफ्तारी के लिए अनवा व अकसाम का खाना आया, उनके सामने इफ्तारी में कई चीजें उनके सामने रखी गई, तो फिक्रमंद हो गए, फिक्रमंद होकर फरमाने लगे, मुसअब बिन उमैर मुझसे बेहतर थे, गज़वे उहद में वो शहीद हुए तो उन्हें कफन भी मयसर नहीं था। इफ्तारी देखकर कहते हैं, इफ्तारी जब दस्तर पर सजी है तो ये नहीं कहते कि हाँ एक जमाना गुजरा, बहुत मुश्किलात में थे भाई, अल्लाह ताला आप दे दिया, बहुत अल्लाह का शुक्र है, खुशी खुशी खा रहे हैं, नहीं, फूले नहीं समा रहे, खुशी से कह रहे हैं बहुत दे दिया अल्लाह ताला, बहुत जबरदस्त, अब मैं तो मतलब सुकून में आ गया, नहीं, क्या कहते हैं देखिए, कहते हैं मुसअब बिन उमैर तो मुझसे अच्छे थे, जब वो शहीद हुए तो उन्हें कफन भी मयसर ना था, इसी तरह हमजा भी मुझसे बेहतर थे, जब वो शहीद हुए तो इन्हें भी कफन मयसर ना था। अब हम पर दुनिया फराख कर दी गई है, अब हम पर तो दुनिया खोल दी गई, दुनिया की नियमतें खोल दी गई हैं, कहीं हमें हमारी नेकियों का बदला दुनिया में ही ना दे दिया जाए। फिर रोने लगे, रोने लगे, और बगैर खाना खाए उठ गए। ये था मेरी बहनों असहाबुन नबी का ईमान, ये था असहाबुन नबी की रिक्कत, ये थी असहाबुन नबी का तकवा, ये था खाना खाना खाना। आज हम यानी सुबह उठे, शाम रात सोए तक क्या पकाएं क्या खाएं, क्या पकाएं क्या खाएं, मर्द आदमियों को देखे कैसे जिंदगी गुजारने के लिए कैसे कमाएं और कैसे खर्च करें, बस ये हमारा शेवा होकर रह गया। जबकि हम असहाबुन नबी के तस्करे सुनते हैं, हमें मालूम है, और जिसको मालूम नहीं वो तो और बदनसीब है कि मालूम करने की भी जहमत गवारा नहीं की, मालूम करने की भी जहमत गवारा नहीं की, और अपनी जिंदगी को मुख्तलिफ क्या कहते हैं कि मुख्तलिफ मसरूफियात में रख दिया अपनी जिंदगी को। मेरी बहनों देखिए, देखिए यहाँ पर हम कितने वाकयात सुन रहे हैं। अभी मैंने अब्दुलरहमान बिन औफ का जो वाक्य आपको सुनाया कि उनके सामने जब दस्तर अनवा व अकसाम के दस्तर इफ्तारी में सजाया गया तो कहने लगे कि मुझसे बेहतर तो मुसअब बिन उमैर थे जिनकी शहादत हुई और उन्हें कफन मयसर ना हुआ, मुझसे बेहतर तो हजरत हमजा थे जिनकी शहादत के बाद उन्हें कफन पहनाने के लिए मुश्किल हुई, यानी इतनी तंगदस्ती में उन्होंने गुजारा और अल्लाह के यहाँ चले गए, और हम पर अल्लाह ने नेमतें खोल दी हैं, खूब नेमतों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, कहीं हमारे नेकियों का बदला अल्लाह ताला हमको यहीं तो नहीं दे दे रहा, और रोते हुए उठ के चले गए, ये कहकर के सारी नेमतों का बदला कहीं अल्लाह ताला हमें यहीं ना दे दे और हम आखिरत में बिल्कुल खाली हाथ ना हो जाएं। आज हम नेमतें पाती हैं तो ये कहती हैं कि ये मेरा हक था जो अल्लाह ने मुझे दिया, और कोई नेमतों को अल्लाह ताला छीन लेता है तो उदास हो जाते हैं, रोने लगते हैं और असल मकसद पर से हट जाते हैं।
मेरी बहनों, मकसद पे से हटना नहीं है मैं। अरे हमारा मकसद जो सहाबा की जिंदगी का मकसद था, वही हमारा मकसद होना चाहिए। खब्बाब बिन अरद का वाकया भी मशहूर है। इतने मसायब, इतने अलम उन्होंने सहे खब्बाब बिन अरद ने। अरे मैंने तो सुनाया ना इससे पहले आपको कि पीठ में गड़े पड़ गए थे आपके, आपकी पीठ में गड़े पड़ गए थे जो जुल्म कुफार और मुशरिकीन ने आप पर किया था, आग के अंगारों पर आपको लिटाया था, तो आपके पीठ मुबारक में गड़े पड़ गए थे। कौन वाकिफ नहीं है उनकी मुश्किलों से, उनके मसाइब से। उसके बावजूद जब वो मौत के करीब आते हैं तो रोने लगते हैं। लोगों ने पूछा, अरे आप क्यों रो रहे हैं, आप क्यों, आप तो इतने जबरदस्त साहबी, आपको तो मिलते ही मरते ही अल्लाह जन्नत देगा इंशाल्लाह, आप तो, आपने तो इतनी कोशिशें की इस्लाम के लिए। तो कहने लगे, हमसे पहले जो भाई रुख्सत हो गए ना, इन्होंने अपना अजर पा लिया होगा, लेकिन मैं डरता हूं कि उनके बाद जो हमें दुनिया में नेमतें दी गई, कहीं वो हमारे आमाल के अजर सवाब में शामिल ना कर ली जाए। यानी जो पैसे की फरावानी और जो नियामतों की फरावानी हमें मिली है, वो सहाबा को नहीं मिली थी, वो तो चले गए ना बगैर नेमतें लिए, तो उनको जन्नत मिल रही होगी। अब हमें पता नहीं क्या होगा हमारा हाल, क्योंकि दुनिया में हमारा बराबर सराबर हो गया, जो नेक अमाल किए थे यहाँ पर जो खुशहालियां मिली, नियामतें मिली, वो बराबर सराबर हो गई, तो कहीं आखिरत में हमारा कोई हिस्सा ना हो, ये सोचकर मैं खौफ कर रहा हूं। भले अब्दुल्ला बिन रवाहा रदियल्लाह गजवे मौता में जिनकी शहादत हुई थी, एक मरतबा वो घर में बैठे बैठे रोने लगते हैं। अलिया कहती है कि क्या हो गया आपको, क्यों रो रहे हो? तो कहते हैं कि मुझे अल्लाह का वो फरमान याद आ रहा है, सूरह मरियम मरियम की आयत नंबर 71 में अल्लाह ने फरमाया ना कि तुम में से कोई ऐसा नहीं जिसका जहन्नम पर से गुजरना हो, तो मैं वो जहन्नम पर से गुजरूंगा तो मुझे नहीं मालूम कि पुल सिरात से गुजरते हुए मैं बचूंगा या उसमें गिर जाऊंगा, ये सोचकर मुझे खौफ आ रहा है। बड़े कुरान की आयतों पे से कई मरतबा हम गुजरते हैं, लेकिन क्या इन अस्हाबे नबी जैसी कैफियत हमारे अंदर होती है? रोते हैं हम रुक कर वहां पर, कह रहे ये आयत मुझे अच्छा, कभी कभी याद बैठे बैठे याद आ रही उनको आयत कि अल्लाह ने कहा कि सब गुजरेंगे, कोई फर्द ऐसा नहीं होगा जो नहीं गुजरेगा पुल सरात पे, सब गुजरेंगे, तो अपने बारे में सोच रहे कि मैं गुजरूंगा तो क्या होगा, और रो रहे। अब्दुल्ला बिन उमर एक छोटे साहबी थे, 15 साल की उम्र में उन्होंने गजवे खंदक में शिरकत की थी, और भी कई गजवात में शिरकत की, नफिल इबादात, रोजे, नमाज, तिलावत कुरान, ये तमाम चीजों के बहुत शौकीन थे सहाबा, जिसमें से एक अब्दुल्ला बिन उमर का भी जिक्र आता है। और वो अब्दुल्ला बिन उमर ठंडा पानी पीते हैं तो आंख से आंसू निकल जाते, बोलते कि क्या हुआ, लोग पूछते कि क्या हुआ, तो कहने लगते कयामत के रोज जहन्नमी इसी पानी से महरूम कर दिए जाएंगे और अहले जन्नत से दरखास्त करेंगे थोड़ा सा पानी हमें भी दे दो। देखिए मेरी बहनों, जहन्नमियों का जिक्र सुनकर, पुल सिरात का जिक्र सुनकर अपने दिमाग में बिठा लेते और जिंदगी के दूसरे लम्हात में खाते पीते वक्त भी उन्हें याद आता कि अल्लाह अकबर, ये मामला लोगों के साथ होने वाला है, उसमें मैं भी शामिल हूं, मेरा क्या होगा। मेरी बहनों, जब ये कैफियत हमारे ऊपर गालिब आती है, उस वक्त यानी सोच हमारी ये हो जाती है, तो उस वक्त हमें तायुशात जिंदगी, जिंदगी के ऐश, जिंदगी के आराम, मजे, चटपटे की चीजें, ये खाना है, वो पहनना है, वो पीना है, उसकी शिकायत करना है, उसको जलील करना है, उसको इज्जत देना है, उसको फलां करना, अरे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये जो हमारे जहनों में कचरा भरा होता ना कि ये करेंगे वो करेंगे, जो मतलब बेकार चीजें होती हैं, तो वो बेकार चीजें आने नहीं पाती। समझ में आया असहाबुन नबी के बारे में क्यों अल्लाह ताला ने ये कहा कि ईमान लाओ, ऐसे ईमान लाओ जैसे सहाबा लाए? क्यों अल्लाह ताला ने इतनी तारीफ की कुरान में उन लोगों की? क्योंकि उनके ऊपर हमेशा, उनके जहन पर, उनके दिलो दिमाग पर हमेशा ये सवार होता कि अल्लाह ने कुरान में ये फरमाया, अल्लाह ने कुरान में ये फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हमें बतलाया था। हदीस याद आती, कुरान की आयतें याद आती उनको, जिंदगी के आम लम्हात में भी। हम तब बस कुरान के हत्ता कुरान पढ़े बंद कर दिए, रख दिए, उसके बाद हमारी जिंदगी अलग, कुरान का मनहज अलग। अहादीस भी पढ़ते हैं तो पढ़ने की हद तक पढ़ा, जब पढ़ना बंद हुआ या सुनना बंद हुआ तो फिर वही अपनी मनमानी। नहीं मेरी बहनों, नहीं, असहाबुन नबी का ऐसा मामला नहीं था। देखिए रवायात भरी हैं,
तारीख भरी पड़ी है ऐसे मिसालों से सहाबा कराम के, कि दुनिया की जिंदगी में भी वो सोचते, पानी पीते पीते सोचते, खाना सामने आता सोचते, बैठे बैठे सोचते, यानी उनके जहनों पर हमेशा गालिब रहता था अल्लाह की बातें, अल्लाह ताला के अहकामात। और वो सुनकर रोने लगते कि कहीं हमारे अंदर वो चीज, एक मरतबा ये होता ना अबू मसन अहमद की हदीस है, अब्दुल्ला बिन उमर रजीलान रोने लगते तो लोग पूछते कि क्यों, अभी अभी मुझे अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस ने बताया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, मैंने फरमाते हुए सुना कि जिस आदमी के दिल में राई के दाने के बराबर ही तकबर होगा वह जन्नत में नहीं जाएगा। जब उनसे अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस दोनों आपस में गुफ्तगू कर रहे होते तो अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस चले गए, गुफ्तगू किए और चले गए अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, तो अब्दुल्ला बिन उमर रो रहे हैं बैठकर, तो लोग समझते कि क्या हुआ दोनों में, बोलते कि क्या हुआ है अब्दुल्ला बिन उमर क्यों रो रहे, तो बोले कि नहीं अभी मुझे अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस बतला कर गए हैं कि उन्होंने सुना कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस आदमी के दिल में राई के दाने के बराबर भी तकबर होगा वह जन्नत में नहीं जाएगा, तो मुझे खौफ हो रहा है कहीं वो मैं तो नहीं हूं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मेरी बहनों, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक अल्फाज पर दिल दहला देने वाकयात है, दिल दहला देने वाले वाकयात है। सलमान फारसी रजन का वाकया सुनिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके बारे में यानी ये फरमाते हैं कि जब जन्नत, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ये फरमाते हैं कि जन्नत सलमान फारसी के दीदार की मुंतजिर है। सुभान अल्लाह। सलमान फारसी वो हैं जिनके बारे में मुस्तदरक हाकिम में ये रवायत आती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत सलमान फारसी के दीदार की मुंतजर है। सुभान अल्लाह। और उनका हाल क्या है? उनका हाल ये है कि मरजुल वफात में रो रहे हैं, रो रहे हैं। लोगों ने पूछा आप क्यों रोते हैं? फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे अहद लिया था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे अहद लिया था कि दुनिया से इतना ही माल लेना जितना एक मुसाफिर ज़ादरा लेता है, दुनिया से इतना ही माल लेना जितना एक मुसाफिर ज़ादरा लेता है, तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अहद की पासदारी नहीं कर सका, मैंने दुनिया का माल जमा कर लिया है। और साद रजन फरमाते हैं जब सलमान फारसी फौत हुए तो उनके पास 20 दिरहम से ज्यादा मौजूद नहीं थे, सिर्फ 20 दिरहम थे जिन्होंने अपनी जरूरत के लिए रखा हुआ था, वो 20 दिरहम थे। तो इब्ने माजा की हदीस में आता है कि वो 20 दिरहम की माल रखकर रो रहे हैं, ये कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे अहद लिया था कि मुसाफिर की तरह जिंदगी गुजारना और मैंने माल जमा कर लिया। और आज मेरी बहनों हमारा क्या हाल है? असहाबे नबी कैसे थे और हम कैसे हैं? आज हम फख्र करते हैं एक दूसरे पर माल ज्यादा होने पर, आज हम इत्मीनान में आ जाते हैं हमारे पास माल ज्यादा होने पर, माल नहीं होता तो बेचैन रहते हैं कि अरे पैसे नहीं है पैसे नहीं है, हाथ में पैसा हो कहती भी है अपनी जुबानों से, जब हाथ में पैसा होता ना एक अलग ही सुकून रहता, बोले नऊज़ु बिल्ला सुम्मा नऊज़ु बिल्ला, अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना ईमानन, अल्लाह हमारे ईमान को महफूज रखे। मौलद माल दौलत के पीछे भागने वाला हमको ना बनाए, हमें हमारी नस्लों को अल्लाह महफूज रखे। अल्लाहुम्मा आमीन या रब। मेरी बहनों ये थी असहाबुन नबी की जमात, मुकद्दस जमात, ये थे असहाबुन नबी जिनके सीरत तैयबा से हम बेहतरीन दुरूस हासिल कर रहे हैं, बेहतरीन हमें सबक मिल रहा है, बड़े अहम अहम दुरूस हैं, और भी कई हैं मेरी बहनों, और भी कई दुरूस हैं जो मैं आपको बताऊं असहाबुन नबी के बारे में, और चंद पॉइंट्स आपको बताऊंगी, नोट कर लीजिए, जो कि बड़ा दर्स हमें जिससे मिलता है, बड़े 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 दुरूस जो हमें मिले हैं असहाबुन नबी से कि उनकी सीरत से। पहला ये कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से दी गई बार बार बशारतों के बावजूद असहाबुन नबी के दिलों में अपने नेक आमाल पर कभी फख्र और बड़ाई पैदा नहीं हुई। नंबर 1, जो हमने सीखा इन तमाम दुरूस में, जो हमने सीखा उसमें सब में बड़ी बात यह कि इखलास उनका जबरदस्त था,
जो करते अल्लाह ही के लिए करते, सहाबा कराम जो करते सिर्फ अल्लाह ही के लिए करते और अल्लाह को राजी करने के लिए करते, लिहाजा उनके दिल में उनके दिमाग में कभी अपने नेक आमाल को लेकर कोई फख्र और कोई बड़ाई का आप शायबा तक नहीं देखेंगे उनके अंदर। सिर्फ 3-4 पॉइंट्स बता रही, नोट कर लिए। एक तो ये कि उनकी जिंदगियों से हमें क्या क्या दर्स मिल रहा है कि बार बार बशारतों के बावजूद खुशखबरियां मिली अल्लाह की तरफ से, रसूल की तरफ से, आयतें नाजिल भी कुरान में उनके मुताल्लुक, लेकिन उसके बावजूद उनके अंदर जरा फख्र और बड़ाई का जज्बा नहीं हुआ, क्योंकि इखलास उनका खालिस था। ठीक है, सेकेंड पॉइंट, अल्लाह का डर और खौफ हमेशा उनकी जिंदगियों पे गालिब रहा, गालिब, और वो किसी भी लम्हे अल्लाह की पकड़ से बेखौफ नहीं हुए। मेरी बहनों, हमेशा वो अल्लाह की पकड़ में ना आ जाएं इस बात का खौफ रखते, एक एक अमल करते तो सोच समझ के करते कि ये अमल करने पर कहीं मेरा रब मुझसे नाराज ना हो जाए, मेरा रब मुझसे नाराज ना हो जाए, ये सोच उनके जहनों पर हमेशा गालिब रही। अल्लाह का डर, उसका खौफ, उसी के लिए अमल करना, उसी के लिए जीना, उसी के लिए मरना, ये उनका शुआर था जिंदगी का। हमेशा ये कैफियत उनकी गालिब रहती थी उनकी जिंदगियों पर। और एक पॉइंट है, थर्ड पॉइंट, कि सहाबा कराम दूसरों की ऐब चीनी या दूसरों के अंदर से टटोलना गुना ये करने के बजाय हमेशा अपने गुनाहों की फिक्र में रहते थे। कि नहीं कि वो क्या कर रही है, वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, नहीं, मैं क्या कर रहा हूं या मैं क्या कर रही हूं, ये उनकी सोच रहती थी। अपने आप पर ज्यादा नजर डालते, दूसरों के ऊपर ज्यादा नजर नहीं डालते कि फलां क्या क्यों ना क्या है, फलां का गुना क्या है। एक आखिरी पॉइंट बता दूं उनके बारे में, कि सारी उम्मत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के सबसे ज्यादा हकदार सहाबा हैं। सारी उम्मत में आप देखेंगे तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के सबसे ज्यादा हकदार कौन है, सहाबा कराम है। लेकिन उसके बावजूद सहाबा ने महज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत पर तवक्कल नहीं किया, भरोसा नहीं किया कि शफाअत कर देंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं, बल्कि हमेशा आमाले सालेहा की फिक्र करते थे, किस तरफ से लूटू ने किया वो देखते थे। आज हम अपने ये सीरत तैयबा के इन इन असहाबुन नबी के सीरत तैयबा के आईने में अपने आप का जब हम जायजा लेते हैं, और लेना चाहिए, जरूर लेना चाहिए, तज्जिया करना चाहिए, सोचना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं और ये असहाबु नबी कैसे थे। ये था मेरी बहनों उनके इज्जो इनकिसारी का एक चैप्टर। अब आगे और देखते हैं कि असहाबु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा अल्लाह ताला के चुनिंदा बंदे थे ना, चुनिंदा बंदे थे। उन्हीं के दरमियान अल्लाह सुब्हान ताला ने नबी आखिरुज़्ज़मा को चुना ना, नबी आखिर उज़्ज़मा को अल्लाह पाक ने कहाँ से चुना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कहाँ से चुना, चुना उन असहाब के बीच में से ही चुना, चुना। तो ये असहाबुन नबी के बीच में से क्यों चुना, एक बात आती है ना कि मतलब अरे दूसरी जगह से भी मबूस हो सकते थे, जैसे कि उस जमाने में रोम और ईरान ये जो हुकूमतें थी ना, कौन सा सूरह पढ़ा हमने, हाँ सूरह रोम में ही पढ़ा ना, सूरह रोम में पढ़ा ना, गुलिबतिर रोम, वो जो आयते हैं अबल अबल की सूरत रोम में, तो वो वही है ना कि उस वक्त रोम का गालिब आना यानी मतलब गुलिबत उनका मगलूब हो जाना बहुत बड़ी बात थी। वो यानी अल्लाह ताला ने बशारत दी थी कि अनखरीब बड़े बड़े हुकूमतों को तुम गिरा दोगे, कसरा व खैसर कहलाते थे वो हुकूमतें रोम और ईरान। अब ये पूरी दुनिया पर इनका गलबा था उस वक्त जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस किए गए थे, तो अल्लाह ताला उन बड़ी बड़ी हुकूमतों में आपको मबूस कर सकते थे ना, रोम में आपको उठा खड़ा कर सकते थे, ईरान में आपको उठा खड़ा कर सकते थे। अब उसके, अच्छा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां मबूस किए गए थे उसके करीब की जमीन जो फलस्तीन थी, सरसब और शादाब जमीन, और सदियों से वहां पर अंबिया की बैसत हो रही है, और अंबिया की बैसत का मरकज भी वही था ना, सरजमीन फलस्तीन और क्या कहते हैं कि शाम, शाम फलस्तीन सब मिला हुआ था उस वक्त। लेकिन नहीं, अल्लाह ने यहां पर असहाबुन नबी के बीच में से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया। यहां पर कोई बाजाब्ता हुकूमत नहीं थी बल्कि कबाइली निजाम था,
हर तरफ कबीला अपना अपना, एक आजाद खुद मुख्तार एक हुकूमतें थी उनकी, छोटे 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 कबीले और अलग अलग खुद मुख्तार हुकूमतें थी। और इनका हाल तो ये था कि खून रेजी गारतगिरी इनके पास आम थी, लिखा पढ़ाई लोगों को नहीं आती थी, लिखना पढ़ना, ज्यादा जाहिल लोग थे। माशी तौर पर जब भी देखें तो इकोनॉमिकली भी वहां पर बेआबो गया वादी थी ना, बेआबो गया वादी थी। वहां पर अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस किया। शिर्क, तोहम परस्ती, जहालत, खून, कत्ल, गारतगिरी आम थी, लेकिन अल्लाह ताला ने वहीं से मबूस किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। क्यों? अब सीरत निगार अपना अपना, एक एक अपना अपना सोच के मुताबिक अपना अपना क्या कहते हैं कि बयान देते हैं। बास कहते हैं कि नहीं, अरब जोग्राफियाई हिसाब से, यानी आप जोग्राफिकली देखेंगे तो आपको पता है जमीन का बीच का हिस्सा, कुर्रे अर्ज, यानी मतलब है कि जितनी जमीन है, जमीन का सब में बीच का हिस्सा कौन सा है? मक्का। पता है आपको, मक्के में काबतुल्ला का जो पॉइंट है ना, वो पॉइंट से एग्जैक्ट पूरी जमीन नापे तो एग्जैक्ट सेंटर में काबतुल्ला है। अगर कोई ज्योग्राफी का मतवाला है, कोई ज्योग्राफी पढ़ता है, तो गैर मुस्लिम को हमें ये बताना है मेरी बहनों, ये बताना है कि देखो ज्योग्राफिकली तुम अगर देखोगे तो काबतुल्ला सब में बीच में है, जमीन के सब में बीच में। ये भी एक दलील है ना उसके लिए कि यही हक है मजहब। बताएं कितने लोग मसरूफ रहते ना, मतलब अपने अपने क्या कहते हैं उसे, क्या कहते हैं, वो क्या बनाते हैं, वो रील्स, रील्स बनाते, ये बनाते, वो ये सब बेहुदा बेकार किस्म की चीजों में अपने ये चीजें बनाने के बजाय, रील्स बनाना नहीं, तुमको ये बनाओ, इस किस्म की रील्स बनाओ कि देखो काबतुल्ला सेंटर है, कहाँ का, सारे कुर्रे अर्ज का, यानी सारी जमीन का सेंटर जो है वो काबतुल्ला है। यानी इस्लाम की निशानियां, शायर इस्लाम, इस्लाम के बारे में कि यही दीन हक है, यही असल दीन है, यही मजबूत दीन है, उस बारे में आप लोगों को बतलाए ना। तो बहरहाल ये कि अल्लाह ताला ने वहां पर, बाज तारीख निगार कहते हैं कि यहाँ पर चूंकि सेंटर ऑफ द अर्थ जो है वो मक्का है, तो इसीलिए वहां पर मबूस किया। कोई कहते हैं कि नहीं, वहां से तिजारती काफिले निकलते ना तो सारी दुनिया में इस्लाम जल्दी फैल जाता, उसके लिए अल्लाह ताला ने वहां पर मबूस किया। कोई कहते हैं कि नहीं, वहां पर मुनज्जम हुकूमत नहीं थी, कबायल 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 थे, अलग अलग हुकूमत थी, वहां पर आसान था देना। कोई कहते हैं कि अरबी अल्लाह ने सेलेक्ट की ना, तो शायद हो सकता है इसीलिए उस मुकाम को सेलेक्ट किया। अलग अलग तारीख निगाह अलग अलग कहते हैं, लेकिन असल हकीकत जब हम देखते हैं मेरी बहनों, असल हकीकत, यानी ये तमाम आ, आ, क्या कहते हैं कि अपने अपने जो तारीखदान ने अपने अपने रीजंस रखे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां से मबूस करने का, वैसे तो अल्लाह बेहतर जानता है उसका रीजन क्या है। और मगर ये एक बात जो ठोस हमें समझ में आती है वो ये है कि वहां के लोगों का किरदार, वहां के लोगों का किरदार, जो इन अफराद के औसाफ थे, उनका किरदार था, उनकी सिफात थी, वो बहुत जबरदस्त थी, बहुत जबरदस्त थी। आप देखेंगे असल कामयाबी और नाकामी का इन्हिसार किसी कौम के अफराद के औसाफ पर होता है, समझ आया? यानी किसी भी कौम की फलाह, उसकी बहबूदी, उसकी बड़ाई, उसकी कामयाबी, किसी भी कौम की कामयाबी का इन्हिसार किस पर होता? कौम के अफराद के कैरेक्टर पर होता है। उनका कैरेक्टर कैसा है वैसे बिल्डअप होगा नेशन, उनका कैरेक्टर, उनके औसाफ कैसे, उनका किरदार कैसे, उस तरीके का। अब देखिए घर में अच्छे किरदार वाले सारे लोग पाए जाते हैं तो सुभान अल्लाह वो घर पनपेगा। मौशरे में, जिस मुल्क में, जिस शहर में, जिस मोहल्ले में लोग तमाम अच्छे किरदार के हो जाएं तो वहां पर वो तरक्की ज्यादा होती है उस जगह की। साफ सुथराई में भी देख लीजिए, हर चीज में देख लीजिए, आप नंबर वन आएगा वो, क्योंकि वहां के लोगों के औसाफ अच्छे हैं, किरदार अच्छा है, उनका कैरेक्टर अच्छा है। तो अगर वही कैरेक्टर खराब है, औसाफ अच्छे नहीं है, उनके किरदार अच्छे नहीं है, तो फिर देख लीजिए वहां पे कैसी बर्बादी रहती।
गंदे महल्ले, यानी गाली गलौज, लड़ाई झगड़े, क्योंकि कैरेक्टरलेस लोग रहते हैं। औसाफ जहां पर अच्छे हैं लोगों के, यानी सिफात, अच्छी सिफात वाले लोग हैं, तो सुभान अल्लाह वहां देखिए आप कैसी तरक्की होती है। तो मेरी बहनों, असल पॉइंट जो हमें नजर आता है, जो हमारी नाकिस नजर में जो नजर आता है, वो यही है कि अल्लाह ताला ने उनके सिफात को देखकर, उनके औसाफ को देखकर, उनके कैरेक्टर को देखकर, अल्लाह ताला ने वहीं से नबी आखिर जमा मबऊस फरमाया, सुभान अल्लाह। हाँ, बेशक अरबियों में खराबी भी थी, बुराइयां भी थी, जैसे कि मैंने अभी आप बतलाया ना आपको कि जहालत थी, लड़ाई झगड़ा सब था, लेकिन उसके बावजूद उनके अंदर ऐसी खूबियां और ऐसे औसाफ भी थे मेरी बहनों, ऐसी जबरदस्त खूबियां थी जो उस वक्त पूरी दुनिया में किसी कौम में नहीं थे, पूरी दुनिया में। तो इसीलिए इन खूबियों और औसाफ में जब इस्लामी तालीमात शामिल हो गए तो और निखार पैदा हो गया, अरब कौम एक अजीम शान कुव्वत बनकर सारी दुनिया पर छा गई, अरब कौम एक अजीम शान कुव्वत बनकर सारी दुनिया पर छा गई। आइए देखते हैं वो क्या थे खूबियां, मुख्तसरन देखते हुए आगे बढ़ जाते हैं, मुख्तसरन देखते हुए अपनी बात को खत्म करते हैं, क्या क्या खूबियां थी। जैसे कि जहानत, बहुत तेज दिमाग के थे, आपको पता होना चाहिए आज इन्वेंशंस में जो हम देखते हैं, साइंसी जो मतलब इन्वेंशंस होते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, नए नए जो चीजें यानी खोज के निकालते हैं ना लोग, खोज के जो निकालते ना, तो उसमें जैसे मैथमेटिक का जो जोग्राफिया है, जो वो कहते हैं ना, मतलब ज्योग्राफी जो होता, तो उसके मवज्जिद कौन थे, उसको निकालने वाले कौन थे, अरबी थे। कई ऐसी चीजें हैं, कई ऐसे इवन, मतलब मैंने तो हाल हाल में एक लिस्ट देखी थी, तो मैं तो शशदर रह गई वो लिस्ट देखकर, ये इब्ने सी अबू अबू इब्ने सीना, ये फला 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 फला, हमको तो उनके नाम भी याद नहीं है, ऐसे अरबी लोग, तकरीबन अरबी लोग हैं, तकरीबन अरबी लोग हैं जो दुनिया की तकरीबन इन्वेंशन उन्होंने किए। घड़ी है ना, घड़ी जो हम देखते, वक्त देखने का, वहीं से निकला। साल के 12 महीने होना चाहिए, उसमें वक्त ये होना चाहिए, उसका ये फला, हिलाल का ये मामला है, आप हिलाल के बारे में नॉलेज देखिए, तकरीबन वहां पर अरबियों से ही आपको मिलेगी। दुनिया की कई चीजें, हत्ता के हाल हाल में जो एनेस्थीसिया जो आया ना, मतलब एनेस्थीसिया देकर जो बेहोश करते हैं, वो दवा का बनाने वाला भी अरबी ही है शख्स। तो अरबों की जहानत बहुत ऊंची, सारी दुनिया में सब में ज्यादा जहीन अरबी थे। उसकी एक मिसाल मैं आपको दूं, जबरदस्त मिसाल, ऐसी तो कई मिसालें आपको मिलेंगी, लेकिन आपको पता होना चाहिए इल्मुल अंसाब एक इल्म होता है। इल्मुल अंसाब किसे कहते हैं, जैसे आपका नाम है, आपके नाम के बाद में आपके वालिद साहब का नाम, यानी पूरा नसब, वालिद साहब, उनके वालिद, उनके वालिद, उनके वालिद, उनके वालिद, ऐसे होते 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 कहाँ कहाँ तक पहुंच जाते थे वो लोग। इल्मुल अंसाब किसे कहते हैं, इल्मुल अंसाब यानी यानी मेरा नाम है, मेरे नाम के साथ बिनते आयशा बिनते यूसुफ, उसके उसके बाद बिन, अब उसके बाद बिन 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 लगते जाता, बिन हसन, बिन फला, बिन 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 बिन, अब लगते जाता। तो ये जो क्या कहते हैं कि नसब का सिलसिला है, तो ये सिलसिले उन लोगों को हजारों की तैदाद में याद रहते थे। अच्छा, ना सिर्फ इंसानों के बल्कि घोड़ों के सिलसिले नसब भी याद रखते थे, ये तो ताज्जुब की बात है। ये घोड़े का नाम ये था, उसके उसका जो इसका जो बाप था वो घोड़े का नाम ये था, उसका ये था, यानी सुभान अल्लाह, घोड़ों के नस्ल का नसब भी उनको याद रहता था। और एक मरतबा ये हुआ, दमिश्क पता है ना आपको, इंग्लिश में डिमास्कस कहते हैं उसे, दिमश्क, दिमश्क का एक हुक्मरान था मरवान बिन हकम। उसने क्या किया, सहाबा के दौर में था वो मरवान बिन हकम, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में उसने सुना कि इनकी जहानत, अहादीस बहुत याद है उनको, और पूरा जबानी सुनाते, सिर्फ हजारों के अहादीस जबानी सुनाते। तो उसने क्या किया, उसने क्या किया, मरवान बिन हाकिम, मरवान बिन हकम ने बुला भेजा, अबू हुरैरा को बुला भेजा,
और एक शख्स को पर्दे के पीछे खड़ा कर दिया। खड़ा करके बोला कि तू कलम और पेपर लेके ठहर यहाँ पर, और जो अबू हुरैरा से हादिस हम पूछ रहे हैं ना, वो हादिस लिखते जाना लिखते जाना। तो अबू हुरैरा से जो भी अहादीस इन्होंने पूछी, तो वो कहते गए लिखते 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 क्या हो गया कि इतना सारा उसने लिखाई अहादीस, सुनते गया वो ठहर कर, इसकी हदीस बोलो, वो हदीस बोलो, वो हदीस बोलो, वो फलां के बारे में बोलो, यानी विरासत के मसाइल के बारे में अहादीस बोलो, उसके बारे में पूछते गया पूछते गया पूछते गया, वो अबू हुरैरा लिखाते गए लिखाते गए। ये पूरे होने के बाद उसने कहा कि ठीक है आप जा सकते हो, ये सारे लिख लिए गए ठीक है। उसके एक साल के बाद, फिर से हाकिम मरवान बिन ये हाकिम जो मरवान बिन हकम था, उसने क्या किया, फिर से बुलाया और कहा कि पिछले मैंने जो तुमको अहादीस पूछे थे ना, वो मुझे फिर से बताओ। और कहने लगा कि अब देखते हैं अबू हुरैरा किन अल्फाज में हदीस बयान करते हैं। होता ना भाई, इंसान कुछ बयान कर रहा कह रहा है तो उसके बाद वही उसके अल्फाज होते हैं, या अल्फाज में थोड़ा बहुत रद्दो बदल होता है, देखेंगे। और ये जो पीछे शख्स को खड़ा करे थे ना लिखाने के लिए, उसको बोलते कि फिर चलो तुम वो जो लिखे थे ना वो बुक लो, ठहरो, और वो पेपर, वो जितने सहीफों पर, जितने पेजेस पे तुमने लिखे थे वो अहादीस, वो लेके ठहरो, और फिर अब अबू हुरैरा कह रहे हैं पर्दे के पीछे ठहर के उसको चेक करो। अबू हुरैरा को कहते हैं कि चलो सुनाओ फला वो हदीस सुनाओ, ये हदीस सुनाओ। अबू हुरैरा वही अल्फाज, में जेर जबर का भी फर्क नहीं है, अल्फाज तो दूर होना दूर की बात है, जेर जबर का भी फर्क नहीं है, वही अल्फाज अहादीस नबी के फर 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 सुनाते हैं, हजारों अहादीस। सुभान अल्लाह बिहमदिही, सुभान अल्लाह लजीम। इसके बाद मरवान कहने लगा कि मुझे अब शक नहीं है कि ये जितने लोग ये अहादीस सुनाते ना, ये सैयद सहाबा, तो उनके अहादीस वाकई में काबिल कद्र है। मेरी बहनों, ये कुव्वत हाफिजा था उनका, कुव्वत हाफिजा ऐसा था जबरदस्त कुव्वत हाफिजा, यानी एक का नहीं था तकरीबन लोगों का उस जमाने के सहाबा कराम का। तो इसीलिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस को, अल्लाह ताला ने अहादीस को महफूज करने का जिम्मा इन्हीं के पास दिया था, क्योंकि इनका हाफिजा वैसा था, जहन वैसा था। और मेरी बहनों, अरबों की और एक सिफत ये थी कि वो सख्त जानी, कुव्वत बर्दाश्त, बहुत ज्यादा अलम और गम को, मसाइब को बर्दाश्त करने की कुव्वत उनके पास बहुत ज्यादा थी। इसीलिए तो ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी बारे में, यानी आता उम अमारा के बेटे जो थे ना, उम अमारा के बेटे के शहादत कैसी भी, आपको पता है कि मुसलमा कज़्ज़ाब ने, उस जल्लाद ने उनका एक एक अज़ू काटा और उन्हें कहा कि तुमको दीन मोहम्मद से हटना है। कहता है कि रिसालत मोहम्मदी की शहादत मत दो तुम, इनकार कर दो उनका, लेकिन नहीं, एक एक अज़ू काटता है बदनसीब ये मुसलमा कज़्ज़ाब, एक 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 हिस्सा, पहले हाथ काटता, एक बाजू काटता, दूसरा आधा हाथ काटता, पूरा हाथ काटता, फिर लेफ्ट हैंड एक आधा काटता, फिर पूरा काटता, फिर पैरों की तरफ से शुरू करता, वो कट रहे हैं। लेकिन यही है कि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, मैं ये गवाही से पीछे नहीं हटता वाले। ऐसा कुव्वत बर्दाश्त और ऐसा शेरे दिल, ये कोई मामूली बात नहीं है ऐसा शेरे दिल होना। अब देखिए, माँ को जब ये न्यूज आती है कि तुम्हारे बेटे के साथ ऐसी शहादत हुई है, तो कहने लगती है मैंने अपने बेटे को इसी दिन के लिए पाला था, मैं अपने रब से सवाब की उम्मीद रखती हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सदके जाए इस ईमान पर, इस इस्लाम की सबात पर, ऐसा साबित कदमी आपने देखी मेरी बहनों कहीं, कोई है मर्द जो इस खातून के हौसले और कुव्वत बर्दाश्त का मुकाबला कर सके? मर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता। औरत है, कह रही है कि मैंने इसी दिन के लिए पाला था मेरे बेटे को, मैं अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखती हूँ। अल्लाह अकबर। तो ये थे मेरी बहनों इनका कुव्वत हाफिजा, इनके कुव्वत बर्दाश्त, और अल्लाह की राह में अपना जान को लुटाना, अपने एक एक अज़ू को लुटा देना अल्लाह और उसके रसूल के लिए, ये उनका ईफाए अहद की पाबंदी थी। अपने अहद दे दिया, कि कह दिया कि मैं अल्लाह और उसके रसूल की गवाही देता हूं मैं इस बात की कि अल्लाह ताला
माबूद बरहक हैं और रसूल सल्लल्लाहु अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, मैं इस बात की गवाही दे। तो इस गवाही को देने के बाद उन्होंने अपने अहद से जो उन्होंने बांधा था, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहकर, उस अहद से फिरे नहीं। अपने एक एक अज़ू को कटा दिया, एक एक जिस्म के हिस्से को कटा दिया, लेकिन फिरे नहीं कलमे पढ़ से। ये वादे के पाबंद ऐसे थे ये सहाबा। फयाजी और सखावत में देख लीजिए, फयाजी कहते हैं ना, सखावत यानी मतलब ये कि देना अल्लाह की राह में। हातिम ताई बहुत मशहूर है, यानी उसकी सखावत, हातिम ताई की सखावत बहुत मशहूर है, लेकिन हातिम ताई के साथ एक वाकया पेश आता है जो वो अपने क्या कहते हैं कि अपनी तसनीफ में लिखते हैं हातिम ताई, कि मैं अरबों की सखावत से इतना मुतासिर हुआ, एक यतीम बच्चा, एक यतीम बच्चा, उसकी सखावत से वो इतने यानी क्या कहते हैं कि मुताज्जुब हो गए, इतने ज्यादा मुतासिर हो गए कि उन्होंने अपने तसनीफ में लिखा कि मैं एक मर्तबा एक यतीम बच्चे के यहाँ मेहमान ठहरा। उस यतीम लड़के पास पास 10 बकरियां थी, उसने एक बकरी जुबह की और मेरे सामने मेहमानी के लिए एक मग्ज पेश किया, बकरी का एक मग्ज पेश किया, तो मुझे बहुत लजीज लगा। तो मैंने बड़ी तारीफ की उसके, बड़ी तारीफ ही कहा कि मैंने ऐसे जिंदगी में नहीं खाया, बहुत मजेदार मग्ज था ये। तो यतीम बच्चे ने क्या किया, रोजाना एक बकरी काट दी। वो 9 दिन तक रुके हातिम ताई, तो ये देखने के लिए ये बंदा रुकता कि नहीं रुक रहा है, उसकी सारी बकरियां उसने जुबह करके खिला दी, रोजाना एक बकरी रोज। तो कहने लगे कि ए लड़के, तूने ऐसा क्यों किया, ऐसे क्यों किया, सारी बकरियां मेरी खातिर क्यों जुबा कर दी? तो उसने जवाब दिया, सुभान अल्लाह, आप जैसे मोहतरम मेहमान, आप जैसे मोहतरम मेहमान आए हैं हमारे घर, और उनको कोई चीज अच्छी लगे जो मेरे पास हो, तो मैं उसे कैसे रोक सकता हूँ, ये तो अरबों की शान के खिलाफ है। बोले हमारा पैसे नहीं होते, कोई मुअज्जिज मेहमान आता है तो हम उसके लिए सब लुटा देते हैं। जब उस यतीम बच्चे का यह जवाब सुना हातिम ताई ने, तो बहुत खुश हुए और 300 सुर्ख ऊंटनियां और 500 बकरियां दे दी, और ये कहा, ये यतीम लड़का तो मुझसे भी ज्यादा सखी है, मुझसे भी ज्यादा सखी है। यानी हातिम ताई की तो मशहूर है सखावत सारी दुनिया में, और ये हातिम ताई कहते हैं कि मुझसे ज्यादा अरब का एक बच्चा बच्चा सखी है। बोले और देखिए आप, कुबुल इस्लाम के बाद तो उनका क्या आलम था, क्या आलम था महाजरीन के ऊपर जिन्होंने निसार किया अंसार ने। अरे सुभान अल्लाह, खाना खिलाने घर को ले जाने के लिए खुरा अंदाजी करते थे, खुरा अंदाजी करते थे, और कहते थे कि मतलब लास्ट में यानी मेरे पास में, यानी झगड़ा कर लेते थे कि मैं ले जाऊंगा मैं ले जाऊंगा। तो सुभान अल्लाह, जहां ये औसाफ हमीदा होती है मेरी बहनों, फयाजी वाली कैफियत, अल्लाह के राह में देने वाली, मेहमान नवाजी करने वाली, ये कैफियत, अल्लाह की राह में मर मिटने वाला जज्बा जिन अख्वाम के अंदर होता है, जिन लोगों के अंदर होता है, वो पला पाएंगे। और अल्लाह की राह में सख्तियों को बर्दाश्त करने वाली कैफियत किसी के अंदर होती है, तो वो फलाह पाने वाली कौम। आखिरी सिफत बताते हुए अपनी बात को खत्म करती हूँ, कि वो बेखौफ और जंगजू कौम थी, निडर, बहादुर, ऐसी बहादुर, ऐसी निडर कि उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की, दीन इस्लाम की हिफाजत के लिए ऐसा पुख्ता इरादा कर लिया कि अपनी जानों पर, अपने औलाद की जानों पर भी आपको तरजीह दी, और कई कई जंगें उन्होंने लड़ी, बेखतर बेखतर उन्होंने मैदान जिहाद में कूद कर अपनी जान दी, बेखतर कूद पड़े, है ना, वो एक शेर है ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। तो वैसे जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की मोहब्बत में कूद पड़े थे आग में, सहाबा कराम सुभान अल्लाह मिल्लत इब्राहिमी पर कायम होने का एक जबरदस्त नमूना पेश करते हुए वो भी कूद पड़े थे जंग के आतिश में, और कई तो सुभान अल्लाह शहादत के मरतबे पर फायज हुए, और जो बच गए उनका हाल ये था कि रोते रोते वो अल्लाह से मगफिरत तलब करते कि अल्लाह हमें हमारी नेकियों को कबूल फरमा ले। तो मेरी बहनों, कितनी औसाफ हमीदा आज हमने पढ़ी, बेहतरीन सिफात सहाबा के आज हमने पढ़ी। तो इन सिफात से मुतसिफ होने के लिए हम कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला इन प्यारे प्यारे अस्हाबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तस्करा
जो फजाइल सहाबा हम पढ़ रहे हैं, जो हम अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसाब नबी के जो कैफियत, उनकी जो ईमानी कैफियत थी, उनकी जो सखावतें थी, उनकी जो औसाफ थे, उनका जो कैरेक्टर था, उनकी जो जबरदस्त यानी सिफतें थी, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उस पर पूरा पूरा उतरने वाला बनाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा बारिक ली व लकुम, आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह।